यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मेरे सामने, देखिए ये यहाँ पे जो सीलिंग फैन यहाँ पे रखा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर इस सीलिंग फैन, देखिए यहाँ पर इस सीलिंग फैन के अंदर से देखिए यहाँ पर 4 वायर यहाँ पे निकल के आया। देखिए 1 2 3 4 वायर। मतलब जब भी आप सीलिंग फैन में 4 वायर देखते हैं तो आप इसमें कंफ्यूज नहीं होना। तो देखिए यहाँ पर ये जो 2 लाइन है ये हमारा कैपेसिटर कनेक्शन है, और ये जो 2 लाइन है वो हमारा मतलब मेन जो हमारा कॉमन वायर है। तो देखिए मैं यहाँ पर आप लोगों को पहले इस चीज़ को, मैं पेन को यहाँ पे साइड में रख देता हूँ, इसको विस्तार में समझाता हूँ। देखिए यहाँ पर एक ड्राइंग की मदद से मैं यहाँ पे समझता हूँ आप लोगों को। देखिए यहाँ पर कैसे मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए यहाँ पर कैसे ये चीज़ होता है। तो देखिए यहाँ पर इस जब भी सीलिंग फैन आप देखते हैं, इस सीलिंग फैन के अंदर में 2 ही वाइंडिंग होता है। एक हमारा स्टार्टिंग और दूसरा हमारा जो वाइंडिंग है वो हमारा रनिंग वाइंडिंग है। तो देखिए यहाँ पर सीलिंग फैन के अंदर कैसे वाइंडिंग रहता है। देखिए इस टाइप से गोल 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 गोल, इस टाइप से और इस टाइप से। देखिए तो देखिए यहाँ पर ये हो गया हमारा रनिंग स्टार्टिंग, मतलब ये हमारा रनिंग वाइंडिंग है, और दूसरा बाहर की जो है वो हमारा स्टार्टिंग वाइंडिंग है। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा, देखिए ये दो पॉइंट, ये 2 पॉइंट है। तो देखिए यहाँ पर तो मतलब नॉर्मल जो सीलिंग फैन आता है तो इसके अंदर से हमारा जो वायर निकलता है वो हमारा 3 वायर निकलता है। एक हमारा कॉमन, दूसरा हमारा कैपेसिटर की लाइन है। तो देखिए इसमें भी हमारा सेम इसी की तरह है। देखिए यहाँ पर कोई सीलिंग फैन में देखिए यहाँ पर दोनों लाइन को यहाँ पे डायरेक्ट बाहर किया जाता है, और कोई सीलिंग फैन में मतलब ऐसे। देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को समझता हूँ। देखिए यहाँ पर फिर से मैं आप लोगों को इस लाइन को यहाँ पे कर देता हूँ। देखिए मतलब ये हमारा रनिंग है और ये हमारा स्टार्टिंग है। तो देखिए ऐसे मतलब इसको शॉर्ट किया जाता है और इसको ऐसे बाहर निकल दे देता है। तो इसका मतलब कुल मिला के जो हमारा सेम ही इसके अंदर जो वाइंडिंग है वो हमारा 2 ही वाइंडिंग रहता है, लेकिन इसके अंदर से हमारा 4 वायर निकल रहा है, मतलब इसको डायरेक्ट मतलब कॉइल के अंदर से निकल दिया है। तो देखिए यहाँ पर तो इस सीलिंग फैन को मैं यहाँ पे सप्लाई देखिए आप लोगों को दिखाता हूँ। जो हमारा 4 वायर की जो सीलिंग फैन मेरे पास रिपेयर करने के लिए लेके आया, तो कस्टमर का कहना है जो सीलिंग फैन है वो हमारा हमिंग साउंड कर रहा है, मतलब ये जो सीलिंग फैन है वो हमारा रन नहीं कर रहा है। तो देखिए पहले हम यहाँ पे सीरीज में सप्लाई दे रहे हैं। देखिए तो मैं स्क्रू ड्राइवर के मुझसे थोड़ा सा इसको ऊपर खींच लेता हूँ। देखिए तो यहाँ पर आप सुन सकते हैं जो हमारा सीलिंग फैन से सिर्फ हमारा देखिए हमिंग साउंड ही निकल रहा है। देखिए तो इसमें कुल मिला के जो हमारा सीलिंग फैन है वो हमारा रन नहीं कर रहा है। तो जब भी ऐसे प्रॉब्लम आ रहा है जो सीलिंग फैन है वो आपका रन नहीं कर रहा है, सिर्फ हमिंग साउंड ही कर रहा है, तो देखिए पहले आपको एक चीज़ यहाँ पे ध्यान में रखना है। देखिए यहाँ पर जो आपका जो कैपेसिटर यहाँ पे लगा होता है, जो कैपेसिटर जो होता है वो हमारा सीलिंग फैन को सेल्फ स्टार्टिंग की काम करता है। तो देखिए ये जो कैपेसिटर है ये खराब है या फिर सही है, तो इसको हम सीरीज लेंथ में हम टेस्ट कर देते हैं। देखिए यहाँ पर तो मुझे लग रहा है कैपेसिटर खराब होगा। देखिए तो देखिए इसको मैंने चार्ज किया। देखिए इसके बाद इसके अंदर पूरा सा भी यहाँ पे चार्ज शो नहीं कर रहा है। देखिए तो देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा जो कैपेसिटर है वो हमारा ख़राब लग रहा है। तो देखिए इस कैपेसिटर को मैं आप लोगों को चेक करता हूँ। देखिए यहाँ पर तो इस कैपेसिटर को मैं चेक कर रहा था आप लोगों को। देखिए तो देखिए इसके अंदर चार्ज होना चाहिए। ये जो हमारा कैपेसिटर है ये नया चार्ज, तो सुन सकते हैं यहाँ पर हमारा स्पार्किंग आ रहा है। देखिए आप यहाँ पर शॉर्ट करके चेक करते हैं। देखिए अब यहाँ पर देख सकते हैं ये जो कैपेसिटर है वो हमारा सही है। तो अब यहाँ पर इस कैपेसिटर को मैं यहाँ पे कनेक्शन करने वाला हूँ। देखिए तो देखिए यहाँ पर अब यहाँ पर फिर से मैं इसको सप्लाई दूंगा और इसको चेक करूंगा। जो हमारा जो कैपेसिटर है इसके कारण से हमारा जो फैन से हमारा हमिंग साउंड निकल रहा है या फिर किसी और चीज़ के कारण से, तो देखिए सिर्फ यही बात नहीं, जो कैपेसिटर ख़राब होगा तो सिर्फ हमिंग साउंड ही निकलेगा। तो कई बार ऐसा होता है जो कैपेसिटर की जाए जो इसके अंदर जो वाइंडिंग होता है, तो देखिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ फिर से। जो देखिए यहाँ पर कैपेसिटर की जो अंदर से यहाँ पे ऐसे वाइंडिंग रहता है, तो ये वाइंडिंग ऐसे मतलब यहाँ से ब्रेक हो जाएगा तो फिर ऐसे हमारा हमिंग साउंड ही निकल के आएगा। तो देखिए मैं आप लोगों को इस सीलिंग फैन को एक बार चेक करता हूँ। देखिए यहाँ पर तो इसको मैंने इसका जो कोयल है इसको मैंने प्रॉपर्ली चेक किया। कोयल मुझे देखने में सही लगा। तो देखिए आप यहाँ पर मैं इसको चेक कर रहा था आप लोगों के सामने। तो ये पॉइंट हमारा कॉमन है। तो आप देख सकते हैं हमारा जो सीलिंग फैन है वो हमारा देखिए
फुल स्पीड में हमारा घूम रहा है। देखिए इसका मतलब यहाँ पर जो हमारा कुल मिला के जो मेन जो प्रॉब्लम हुआ, यहाँ पर जो हमारा 2.50 mAh का जो EF का जो हमारा कैपेसिटर है, ये हमारा क्योंकि यहाँ पर ये हमारा लीकेज होने के कारण से ये हमारा ख़राब हो गया। तो इस कैपेसिटर को मैंने चेंज कर लिया। इसके बाद जो मेरा जो प्रॉब्लम है वो सही हो चुका है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मेन प्रॉब्लम था वो हमारा फैन की जो कैपेसिटर है वो ख़राब था, और इसके अंदर भी कोई साउंड भी कर रहा है, इसके जो बियरिंग है वो ख़राब भी है। तो इसको बाद में कोई मतलब कोई भी लोग इसको रिप्लेस इनको रिप्लेस कर सकते हैं। ये बिल्कुल आसानी सा है। जो मेन प्रॉब्लम है आपको इस चीज़ को देख के घबराना है, जो सीलिंग फैन के अंदर से 4 वायर निकलता है वो हमारा इसके अंदर सेम ही वायरिंग रहता है, तो सेम उसी की तरह फैन भी रहता है। तो आप लोगों को मैंने दिखाया इसके जो मेन जो प्रॉब्लम था वो हमारा हमिंग साउंड था, तो मैंने इस कैपेसिटर को चेंज किया। इसके बाद जो मेरा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है। तो चलिए आज के लिए इतना, मिलते हैं आने वाले वीडियो के साथ। तो आपको इस वीडियो को देखने के बाद कुछ सीखने को मिलता है तो हमारा वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए आज के लिए इतना।